वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। मैं अक्सर एक गल करता हूं जो तो पहला भी संघर्ष का हिस्सा बन के इत्थे आउंदे रहे हैं, रातां भी गुजारियां कि पूरी दुनिया दे विच, पूरी दुनिया दे विच हजारां लखां जंगल होने हैं, जंगल हजारां ते लखां ही होने हैं, पर जदों भी किते जंगल दी गल इतिहासक तौर ते हुंदी है तां सिर्फ माछीवाड़े दे जंगलां दी हुंदी है। सिख इतिहास दे विच माछीवाड़े दे जंगल बहुत वड्डी अहमियत रखदे हन। चमकौर साहब दी गढ़ी दे विच जदों दसवीं पातशाही पंजां प्यारां दा हुक्म मन के माछीवाड़े दे जंगलां वल नूं रवाना हुंदी है, आप दे नाल भाई दया सिंह सतगुरां नूं घोड़े ते सवार करदे है, ते जदों अपना घोड़ा अगे तुरन की कोशिश करते हैं तो घोड़ा अगे तुरदा नहीं, बड़ी कोशिश करते हैं कि यह तुरे पर तुरदा नहीं। सतगुरां नूं ख्याल आउंदा है कि रोज इस घोड़े की सवारी करते हैं, वड्डियां वड्डियां जंगां दे विच साथ दिता है, अज यह तुरदा क्यों नहीं। आप उस घोड़े तो नीचे उतर के आते हैं, आसमानी बिजली चमकती है, उसकी रोशनी दे विच की नजर आता है कि चमकौर साहब की गढ़ी का वह मैदान शहीदों का मैदान बनया पिया। सैकड़े ही गुरु के प्यारे शहीद होए ने और उहदे विच आप सतगुरां दे दो वड्डे साहबजादे शहीद होए हुए ने और तन दे उपर कपड़ा कोई नहीं। गुरु साहबान ने अपना जोड़ा उतारिया और घोड़े ते सवार नहीं होए, सगों पैरां दे विच्चों जोड़ा भी उतार लिया। जोड़ा उतार के जदों मैदान दे विच्चों लंघे तां भाई दया सिंह कहण लगे, सच्चे पातशाह तुसी पैरां विच्चों जोड़ा क्यों उतार लिया। आप कहण लगे, दया सिंघा यह जोड़ा इस करके उतारिया कि साडा जोड़ा किते इन्हां शहीदां नूं लग ना जावे, इन्हां दी बेअदबी ना हो जावे। शहीदां दी बेअदबी ना हो जावे, इस करके नंगे पैर लंघे आ। आप कहण लगे, सच्चे पातशाह आपां इन्हां दे शरीर तां ढक दईए, तुहाडे साहिबजादे पै ने दो शहीद होए, इन्हां दा शरीर ते ढक दईए। सतगुर फरमाउंदे ने कि यह दो नहीं, जे ढक सकदा तो इस मैदान च जिन्ने भी शहीद पए ने यह दो नहीं, यह सारे दे सारे मेरे पुत ने। यह शहीदां दा सत्कार है, साडे गुरुआं ने साडे पैगंबरां ने शहीदां दा सत्कार पैरां चो जोड़े उतार के कीता। जे पूरे इतिहास दे विच जंगलां दी गल होएगी ते माछीवाड़े दे जंगलां दी गल होएगी, पर पूरी दुनिया दे इतिहास दे विच जे किसानी संघर्ष दी गल होएगी तां सिंघू बार्डर दी होएगी। तुसीं भी हजारां बार दिल्ली गए होणे आ, असीं भी हजारां बार दिल्ली गए आ, कदे सिंघू बार्डर ते ना रुके सी ते ना कदे रुकण दी कोशिश कीती सी, ना कदे सोचिया सी ते ना इस जगह दा नाम पता सी। जिंदाबाद। पर अज तो बाद जदों भी कोई दिल्ली वल नूं कूच करूगा, चाहे किसे भी काम लई जावे, किसे रिश्तेदारी च जावे, तां जे उहदा जमीर जागदा तां इस धरती नूं सलाम करके जरूर लंघूगा। स
सिंगू बार्डर इतिहास का एक बहुत वड्डा नाम बन गया। वह नाम बनया मजदूरां ते किसानां दे एकते दी वजह करके, एकता दी वजह करके। सानू लोग कहिंदे आ कि तुसी जिदां बूटा मोहम्मद भाजी ने जिक्र किया, इन्हां नू भी कई बार सवाल होए, सानू भी सवाल होए, तुसी तां किसान नहीं, तुहाडे कोल जमीनां नहीं, तुसी फिर इस संघर्ष का हिस्सा किदां हो, क्यों? मेरा भी सेम जवाब सी बूटा मोहम्मद जी वाला कि यह किसानों का संघर्ष नहीं है, यह इंसानों का संघर्ष है। यह हर उस इंसान का संघर्ष है जिहड़ा रोटी खांदा है ते जिहड़ा पानी पींदा है। यह जिहड़ी जित है, यह जिहड़ी जित है, यह शुरुआत है साथियों, यह शुरुआत है। हजारां बुराइयां समाज दे विच्चों खत्म करनियां ने, वो ऐसे एकता ने खत्म करनियां ने। जदों सतगुर श्री गुरु नानक देव जी महाराज आप जी का आगमन पुरब आया, गुरपुरब जदों आया, श्री नरेंद्र मोदी जी ने लाइव होके माफी मंगदियां वो कानून वापस ले, ता एक चीज मेरे जहन दे विच चल रही सी, वो ए सी कि जिवें लोग कहिंदे ने कि तुसी किवें हिस्सा बने, एकदम मेरा वो सवाल जिहड़ा खुल गया ते उहदा जवाब मिल गया कि जे बाबा भाई मरदाना 54 साल श्री गुरु नानक देव जी दे नाल रह सकता है, यार बन सकता है, भाई बन सकता है, ते फिर असी इस संघर्ष का हिस्सा क्यों नहीं बन सकते? चुरंजा साल अपने परिवार नाल कटने औखे हो जाते हैं। भाई मरदाना जी ने 54 साल सच्चे पातशाह दे नाल गुजारे। मरदानिया चुक रबाब बाणी आई है, भाई मरदाने ने रबाब के उपर राग छेड़ना, सतगुरों ने बाणी उचारनी। इस तो पहला कि मैं थोनों गा के भी सुनावा, कुछ मेरे बलबले ने, कुछ गल्लां ने जिहड़ियां मैं थोड़े नाल करनियां चाहुंदा, मेरियां भैणां बैठियां ने, इन्हां दा भी कोई देण नहीं दे सकदा। ए मां भागो दियां जाइयां ने सिर कफन बन के आईयां ने, ए मां भागो दियां जाइयां ने सिर कफन बन के आईयां ने, कला चुला चौंका नहीं जान दिया, ए हक अपना पहचान दिया। इन्हां मेरिया भैणां वास्ते जकारे लगने चाहिए, ताड़ियां नहीं वजनिया चाहिए, जकारे बोले सोनिहा। उन्हां शहीदां नूं सलाम है, जाग दियां अणखां जमीरां भी ने जाग दियां, जाग दियां अणखां जमीरां भी ने जाग दियां, हंडा लियां धुप्पां ते ठंडा पोह माग दियां, जाग दियां अणखां जमीरां भी ने जाग दियां, हंडा लियां धुप्पां ते ठंडा पोह माग दियां। खुशी तां बड़ी है देख जाग दे जमीरां नूं, झुके इंसाना अगे हाकमा अमीरां नूं, पर किवें हंझू पूंजीए बच्चियां ते मापियां दे, कौन मुल तारू घरां विच होए सियापियां दे। जिहड़ियां असी रूहां गवा दित्तियां इस संघर्ष दे विच, जिहड़े लड़दे हुए शहीद हो गए, अज उन्हां नूं चप्पे चप्पे ते, समें समें ते, पल पल ते याद करन दा मौका वीरो। आओ गाणिआं नाल हाजरी लवाउणा, जंगल माछी वड़ दा भी आपकी नज़र जरूर करूंगा, उस तो पहले कि जित की खुशी दे विच आपकी नज़र कर रहे हैं। ओ रोले बड़े दुनिया ने पर मेहनत नहीं छड़ी, रोले बड़े दुनिया ने पर मेहनत नहीं छड़ी, भुख प्यास भी कट्टी है पर झोली नहीं अड्डी, भुख प्यास भी कट्टी है पर झोली नहीं अड्डी, सब दी मेहनत सदका उच्चे रुतबे पाए ने, पुत किसाना दे देखो दुनिया ते छाए ने, पुत किसाना
किसाना दे देखो दुनिया ते छाए ने, पुत किसाना दे देखो दुनिया ते छाए ने। अपा पंजाबियां ते पंजाबी खुशी च तां खुशी मनाउंदा ही है, ये दुख दे विच भी खुशी मना लैंदा ते अपना चेहरा हसदा मुस्कुराउंदा रखदा। तुसी मेरे नाल एक बारी बोल के हाजरी लवा दिओ, पुत किसाना दे देखो दुनिया ते छाए ने। हाँ पुत किसाना दे देखो दुनिया ते छाए ने, ओ मेहनत कश लोकां दी सतगुर आप करे रखवाली, मेहनत कश लोकां दी सतगुर आप करे रखवाली। मजदूर किसान ते किरती अज सारे देश दा वाली, मजदूर किसान ते किरती है अज सारे देश दा वाली, मजदूर किसान किरती है अज सारे देश दा वाली। ओ इको माला विच भरो के, इको माला विच भरो के झंडे लाए ने, पुत किसाना दे देखो दुनिया ते छाए ने, पुत किसाना दे देखो दुनिया ते छाए ने, ओ पुत किसाना दे देखो दुनिया ते छाए ने, ओ पुत किसाना दे देखो दुनिया विच छाए ने। इंग्लैंड कनेडा अमरीका भावे होवे इटली जर्मन, इंग्लैंड कनेडा अमरीका भावे होवे इटली जर्मन, दुनिया दे कोने कोने विच असी कीता तन मन अर्पण, असी कीता तन मन अर्पण, असी कीता तन मन अर्पण। ओ बाबा साहब अंबेडकर दे, बाबा साहब अंबेडकर दे, बाबा साहब अंबेडकर दे बोल पुगाए ने, पुत किसाना दे देखो दुनिया विच छाए ने, ओ पुत किसाना दे देखो दुनिया विच छाए ने, ओ पुत किसाना दे देखो दुनिया विच छाए ने। एक जड़ी अगे लड़ाई लड़नी पैनी है, साढ़े साथियों लड़नी पैनी है, मजदूरां नू किसानां नू इंसानां नू सब नू एक होके लड़नी पैनी है। वह कि लड़ाई है? आज सारे मेहनत करके नमा पंजाब बसाइए, नमा पंजाब बसाइए यारो, नमा पंजाब बसाइए। आज सारे मेहनत करके नमा पंजाब बसाइए, नमा पंजाब बसाइए यारो, नमा पंजाब बसाइए। मजदूरां ते किसानां लई इक उच्ची सोच लियाइए, हां उच्ची सोच लियाइए, उच्ची सोच लियाइए। सरदार अली ने अखां विच ए सुपने सजाए ने, पुत किसाना दे देखो दुनिया विच छाए ने, ओ पुत किसाना दे देखो दुनिया विच छाए ने, ओ पुत किसाना दे देखो ओ दुनिया विच छाए ने। बोले सोनिहा, इस संघर्ष आपां पता किवें जित्या, इहदा कारण की सी जित्तण दा, इहदा कारण की सी, राज की सी, पिछे सोच की सी, किवें जित्या गया। अगर चाहते हो कि मंजिल कदम चूम ले तेरे, अगर चाहते हो कि मंजिल कदम चूम ले तेरे तो दूसरों को नीचा दिखाना छोड़ दे। अगर चाहते हो कि मंजिल कदम चूम ले तेरे तो दूसरों को नीचा दिखाना छोड़ दे, ये कचरा खुद ब खुद लग जाएगा किनारों पर, तू गंदे पानी की तरह ठहर जाना छोड़ दे, गंदे पानी की तरह ठहर जाना छोड़ दे। वीरो अपा वगदे पानी बनना है, वगदे पानी, जेड़ा पानी खड़ जाता है वह चिक्कड़ बन जाता है, और फिर चिक्कड़ नूं साफ करन वाला समाज दे विच कोई मिलदा नहीं। अपना पजामा उपर चक के लोग रस्ता बदल लैंदे ने कि भाई इधर चिक्कड़ बहुत है, इधर दी लंघ चलीए। सो चिक्कड़ नूं साफ करन वास्ते ना फिर किसे भगत सिंह नूं जन्म लेना पैंदा है, क्योंकि चिक्कड़ नूं साफ करन वास्ते चिक्कड़ विच वड़ना पैंदा है, और चिक्कड़ दे विच वड़न लई जोश और जाग दियां ज़मीरां चाहीदियां ने। ऐवें नहीं चिक्कड़ च बड़िया जांदा, ऐवें नहीं चिक्कड़ दे विच बड़ा जांदा। भगत सिंह की सोच को लाना होगा, सरफरोश बनकर सर को कटाना होगा,
भगत सिंह की सोच को फिर से लाना होगा, सरफरोश बनकर सर को कटाना होगा। यूं अंधेरों को कोसने से कुछ ना मिलेगा, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। दूजियां दे मोढ़ियां दे तरके मैदान नहीं जितते जांदे वीरो, यह मैदान इस करके जितया कि तुसी सारे एक दूजे दे नाल मोटे दे नाल मोढ़ा ला के चलो, एक दूजे नूं इज्जत दित्ती है, अदब दित्ता, सत्कार दित्ता है, स्टेज बख्शी है, बोलण दे मौके दित्ते ने, ते बोलण दे मौके दुनिया दे कोने कोने विच पहुंचे ने। सो सारयां दा ही दिलों धन्नवादियां, सारे कलाकार वीरां दा। अज असीं काफला अमीर वल्लों बाबा मरदाना जी दे परिवार वल्लों इत्थे हाजरी लवाई है, जिवें उन्हां ने 54 साल पूरी जिंदगी पहली पातशाही दे नाल गुजारी है, उस तरह असीं भी इस संघर्ष का हिस्सा बन के अपनी जिंदगी कौम दे हिस्से लाउणा चाहुंदे आ। जिंदाबाद जिंदाबाद। आओ अपनी गल नूं वाइंड अप करदा होया जंगल माछी वड़ दे जिंदाबाद, चार लाइना सुना रहे हैं, उस तो बाद अपनी गल नूं वाइंड अप करूंगा। जो पहली दसवें पातशाह श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज सरबंस दानी बाजा वाला माही, वह संत सिपाही, वह शाह शहनशाह, पीरों का पीर, गुरुआ का गुरु, माछी वड़ के जंगलों पहुँचता है, एक दरख्त का सहारा लेंदा अख लग जाती है, पत्ते खड़खड़ करते हैं, हवावां तेज चलदियां ने, जंगल कोलों बर्दाश्त नहीं हुंदा। खुदा अगे दुआ करदा है मैनूं जुबान दे, मैं ना पत्तियां नाल हवावां नाल दो चार गल्लां कर सकां। जुबान नसीब हुंदी है, हवावो अज तेज ना वगो, वह पत्तियो अज खड़खड़ ना करो, क्योंकि तुहानूं नहीं पता अज मेरे वेड़े दो जहां का मालिक आया है। कौन है यह जिहदे लई तूं सानूं रोक रहे हैं? वह जंगल उस संत सिपाही की जिंदगी की सारी कहानी उन्हां पत्तियां नूं हवावां नूं दसदा है। जरा तवज्जो की कहिंदा, नासरो मनसूर गुरु गोबिंद सिंह, एज दी मनजूर गुरु गोबिंद सिंह, हक रा गंजूर गुरु गोबिंद सिंह, जुमला फैजे नूर गुरु गोबिंद सिंह, हक हक अगा गुरु गोबिंद सिंह, शाह शहनशाह गुरु गोबिंद सिंह। आओ चार लेना, जंगल माछी वाड़े दा, ओ जंगल माछी वाड़े दा, बेनती करे हवा मानू, जंगल माछी वाड़े दा, बेनती करे हवा मानू, ए कोई आम मुसाफिर नहीं, ए कोई आम मुसाफिर नहीं, संत महान सुता है, हाड़ा शोर ना करियो मेरा मेहमान सुता है, हाड़ा शोर ना करियो मेरा मेहमान सुता है, जंगल माछी वाड़े दा, बेनती करे हवा मानू, जंग करदा आया है एक कोई संत सिपाही है, जंग करदा आया है एक कोई संत सिपाही है, चेहरे तो झलक रहा एदे नूर इलाही है, चेहरे तो झलक रहा एदे नूर इलाही है, है लिबास फकीरी दा, है लिबास फकीरी दा, उंज सुल्तान सुता है, आहाड़ा शोर ना करो मेरा मेहमान सुता है, हाड़ा शोर ना करो मेरा मेहमान सुता है, जंगल माछी वाड़े दा, बेनती करे हवा मानू, जंगल माछी वाड़े दा, बेनती करे हवा मानू, घर बार लुटाया आया
ਇਹ ਹੱਕ ਦੀ ਰਾਹ ਉੱਤੇ ਘਰ ਬਾਰ ਲੁਟਾਇਆ ਇਹ ਹੱਕ ਦੀ ਰਾਹ ਉੱਤੇ ਫਿਰਦੀ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰ ਇਹਦੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹਰ ਸਾ ਉੱਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰ ਇਹਦੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹਰ ਸਾ ਉੱਤੇ ਪੂਰਾ ਕੁਨਬਾ ਕੌਮ ਲਈ ਪੂਰਾ ਕੁਨਬਾ ਕੌਮ ਲਈ ਕਰ ਕੁਰਬਾਨ ਸੁੱਤਾ ਏ ਹਾੜਾ ਸ਼ੋਰ ਨਾ ਕਰਿਓ ਮੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਸੁੱਤਾ ਏ ਹਾੜਾ ਸ਼ੋਰ ਨਾ ਕਰਿਓ ਮੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਸੁੱਤਾ ਏ ਜੰਗਲ ਮਾਛੀ ਵਾੜੇ ਦਾ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ ਹਵਾਵਾਂ ਨੂੰ ਜੰਗਲ ਮਾਛੀ ਵਾੜੇ ਦਾ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ ਹਵਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਮੈਂ ਜੰਗਲ ਸੀ ਹੁਣ ਜੰਨਤ ਬਣ ਗਿਆ ਹਾਂ ਸਰਦਾਰ ਮੈਂ ਜੰਗਲ ਸੀ ਹੁਣ ਜੰਨਤ ਬਣ ਗਿਆ ਹਾਂ ਦਸਮੇਸ਼ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਖੜ ਗਿਆ ਹਾਂ ਦਸਮੇਸ਼ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਖੜ ਗਿਆ ਹਾਂ ਪੂਰੀ ਸਿੰਘ ਕੌਮ ਦੀ ਏ ਪੂਰੀ ਸਿੰਘ ਕੌਮ ਦੀ ਏ ਅੱਜ ਪਹਿਚਾਨ ਸੁੱਤਾ ਏ ਹਾੜਾ ਸ਼ੋਰ ਨਾ ਕਰਿਓ ਮੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਸੁੱਤਾ ਏ ਹਾੜਾ ਸ਼ੋਰ ਨਾ ਕਰਿਓ ਮੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਸੁੱਤਾ ਏ ਹਾੜਾ ਸ਼ੋਰ ਨਾ ਕਰਿਓ ਮੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਸੁੱਤਾ ਏ ਜੰਗਲ ਮਾਛੀ ਵਾੜੇ ਦਾ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ ਹਵਾਵਾਂ ਨੂੰ ਜੰਗਲ ਮਾਛੀ ਵਾੜੇ ਦਾ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ ਹਵਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸੋ ਵੀਰੋ ਡਟੇ ਰਹੋ ਲੜਾਈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਆਪਾਂ ਜਿੱਤ ਗਏ ਪਰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿੱਤ ਗਏ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਾਣਾ ਪਰ ਚੇਤਾ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਲੜਾਈਆਂ ਹਾਲੇ ਹੋਰ ਵੀ ਪਈਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਐਲਾਨ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਗੁਰਪੁਰਬ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਬੋਲ ਯਾਦ ਆਏ ਕਿ ਹੱਕ ਦੀ ਲੜਾਈ ਇਹ ਹੱਕ ਅਸੀਂ ਖੋਹ ਕੇ ਲੈਣਾ ਹੱਕ ਦੀ ਲੜਾਈ ਇਹ ਹੱਕ ਅਸੀਂ ਖੋ ਕੇ ਲੈਣਾ ਆਓ ਸਾਰੇ ਵਾਅਦਾ ਕਰੋ ਇੱਕਜੁੱਟ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਇਕੱਠੀ ਲਲਕਾਰ ਜਦੋਂ ਵੱਜੂ ਜੱਗ ਦੀ ਜਦੋਂ ਵੱਜੂ ਜੱਗ ਦੀ ਦਿੱਲੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੂ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸਹੁੰ ਰੱਬ ਦੀ ਦਿੱਲੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੂ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸਹੁੰ ਰੱਬ ਦੀ ਅਤੇ ਸੱਚਮੁੱਚ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੋਲ ਪੂਰੇ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤੇ ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਨੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਬਿੱਲਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲਿਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਹਾਥੀ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਪੂੰਛ ਰਹਿ ਗਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨੇ ਆ ਮਿਲਣਾ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਪਰ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਇਸ਼ਕ ਇਮਤਿਹਾਨ ਅਭੀ ਔਰ ਵੀ ਹੈ ਇਨ ਸਿਤਾਰੋਂ ਸੇ ਆਗੇ ਜਹਾਂ ਔਰ ਵੀ ਸਰਦਾਰ ਅਲੀ ਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਰਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਸਾਡੇ ਮੀਡੀਏ ਦਾ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੀਡੀਏ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾਲੀਆਂ ਵਜਾ ਦਿਓ ਜਿਸ ਮੀਡੀਏ ਨੇ ਪੂਰੀ ਵਿਸ਼ਵ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਟਿੱਕਰੀ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਔਰ ਹਰ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾਲੀਆਂ ਮੀਡੀਆ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੀਡੀਆ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਲੋਕਲ ਮੀਡੀਆ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਇਹ ਵੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੀਡੀਆ ਬਣ ਗਿਆ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੀਡੀਆ ਸਲਿਊਟ ਇਹਨਾਂ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਦਿਨ ਰਾਤ ਕਰਕੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣੋ